अरे अरे भाई लोग देखो, इतना सारे गाड़ी जा रहा है, मैं कैसे करके पहचान लूंगा ये क्रिमिनल का गाड़ी है। तो दोस्तों आप लोग देखते रहो कौन सी गाड़ी है। मुझे लगता है यही गाड़ी क्रिमिनल का है। तो दोस्तों देखना से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। इसका तो चटनी बना गया है।